हेलो मिस काजल, आपके जाने मन का कॉल आ रहा है मिस काजल जी। कृपया करके अपना जाने मन से बात कर लीजिए। काजल जी प्लीज़ पिक अप द फोन। किसी ने आपको तहे दिल से कॉल किया है मिस काजल जी। कृपया अपना कॉल उठाइए, उससे बात कीजिए। प्लीज़ पिक अप द फोन मिस काजल जी। काजल जी, आपका फ़ोन बहुत ही समय से बज रहा है, कृपया करके अपना कॉल रिसीव कीजिए। हेलो मिस काजल, प्लीज़ पिक अप द फोन, प्लीज़ पिक अप द फोन।